एकादशी के दिन के श्राद्ध हो जाओ तो उस दिन केवल तर्पण करना चाहिए और पिंड को सूंघ लेना चाहिए और छोड़ देना चाहिए। चौपायों को अर्थात जानवर को भी नहीं देना। एकादशी का श्राद्ध एकादशी में नहीं किया जाता, केवल तर्पण पिंडदान कर दो। एकादशी के श्राद्ध का भोजन द्वादशी में हो। लोग बाग एकादशी को भोजन खिला दे, ब्रह्म हत्या का पाप लगता है। पढ़ो पुराण, ब्रह्म हत्या के जैसा दोष लगता है दूसरे दिन द्वादशी में जाकर, क्योंकि अन्न के बिना श्राद्ध पूरा नहीं होता है। इसलिए अन्न खिलाना दान आवश्यक।